हेलो एवरीवन, पायल स्पेशल पे आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आयुर्वेदिक काढ़ा बनाने की रेसिपी। ये काढ़ा हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करता है और साथ ही सर्दी जुकाम जैसी कई बीमारियों से लड़ने में भी मदद करता है। दोस्तों, काढ़े का नाम सुनते ही हम सबका मुंह बिगड़ जाता है, लेकिन आज मैं आपके साथ काढ़ा बनाने की ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिससे सिर्फ बड़े ही नहीं बच्चे भी इसे बहुत ही आसानी से पी लेंगे। तो आइए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए 12 तुलसी पत्ते, 8 पुदीना पत्ते, 8 काली मिर्च, 4 इलायची, 4 लौंग, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच सौंठ पाउडर। अगर आपके पास सौंठ पाउडर नहीं है तो आप अदरक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच काला नमक या संचर नमक, और साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़ा नींबू। दोस्तों, ये सारी क्वांटिटी मैंने 4 कप काढ़े के हिसाब से ली है। अब हम खड़ी मसालों को दरदरा कूट लेंगे। इसके लिए मैं इसमें ले रही हूँ काली मिर्च, इलायची, लौंग और दालचीनी। इसको हम दरदरा कूट लेंगे। हमारे मसाले तैयार हैं। अब हम तुलसी और पुदीना को भी हाथ से इसी तरीके से हल्का हल्का तोड़ के ले लेंगे, जिससे हमें इसका अच्छा फ्लेवर मिल सके। अब हम एक पॉट में ले लेंगे 5 कप पानी और इसमें मैं डाल दूंगी लेमन, साथ ही बाकी सारी चीजें भी ऐड कर देंगे। और अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसमें एक बॉईल आने देंगे। काढ़े में अच्छे से बॉईल आ चुका है। आप चाहे तो काढ़े को ऐसे ही पिए, लेकिन मैं यहाँ पे मिठास के लिए डाल रही हूँ 4 चम्मच देसी गुड़। और अब हम गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसे ढककर 8 से 10 मिनट के लिए कुक होने देंगे। दोस्तों, आप गुड़ की जगह पतासे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। गुड़ और पतासे दोनों ही शरीर को ठंडक देते हैं, और क्योंकि हमने काढ़े में कई गरम मसालों का इस्तेमाल किया है तो ये काढ़े को भी बैलेंस कर देगा। 10 मिनट हो चुके हैं। आइए हमारे काढ़े को चेक कर लेते हैं। हमारा काढ़ा बन करके तैयार है। आज मैं आपको काढ़ा पीने का और एक तरीका बताऊंगी, लेकिन इसके पहले मैं इसमें से आधा निकाल दूंगी। तो यहाँ पे मैं इसे छन्नी से छान के ले लूंगी। यहाँ पर मैंने 3 कप काढ़ा निकाल दिया है, और बाकी बचे हुए 1 कप काढ़े में मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच चाय पत्ती, और इसे भी अच्छे से बॉईल होने देंगे। और तब तक हम बाकी 3 कप काढ़ों को सर्व कर लेते हैं। दोस्तों, हमारा घर पर ही बना हुआ बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट काढ़ा बनकर के तैयार है। साथ ही हमने हमारी हर्बल टी को भी 3 मिनट के लिए उबाल लिया है। अब हम इसे भी सर्व कर लेते हैं। हमने हमारे हर्बल टी को भी सर्व कर लिया है। अगर आप टी लवर है तो आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। सी यू, बाय बाय।